अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हाज़रीन महफ़िल सामाईन बच्चों बुजुर्गों सबको मेरी तरफ से मोहब्बत भरा प्यार भरा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बुलंद आवाज़ से सलाम का जवाब दिया जाए। ये पीछे मेरे दोस्त बैठे हैं, दीवार के साथ एक लगाकर बैठे हैं, बुजुर्गों को छोड़कर। अगर वो यहाँ बीच में आ जाएंगे, जो बीच की जो गैप है, जो खला है ना, ये अगर पूर्ण हो जाएगी तो मुझे सुनने में भी मज़ा आएगा, आपको सुनने में भी मज़ा आएगा और मुझे पढ़ने में भी मज़ा आएगा। काफ़ी इख्तिसार के साथ अपनी हाज़िरी पेश करनी है। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। दुरूद पाक आज एक नए अंदाज से पढ़ते हैं। आपने बहुत अंदाज से सुना होगा, बलोची अंदाज में भी, पश्तो अंदाज में भी, पंजाबी अंदाज में भी। आज जो मैं पढ़ूंगा वो सबसे डिफरेंट अंदाज होगा, मलेशियन अंदाज। मलेशियन लोग जब मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं तो वो इस मोहब्बत और इस अंदाज से भेजते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि उसके नाम का एक दरख्त जन्नत में लगा दिया जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। महफिल नात ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है। इस प्रोग्राम में भी मज़ीद रूज पर भी जाना है। तो दौराने नात, दौराने गुफ्तगू या बयान कोई ऐसी बात जो आपको अच्छी लगी है, उसमें सुभान अल्लाह माशाअल्लाह की सदा ज़रूर लगाया गया है। क्योंकि छोटी छोटी नेकियां जो है ना, ये बसा औकात बख्शिश का ज़रिया बनती। आइए एक मशहूर ज़माना कलाम 2-3 अशआर, फिर इंशाअल्लाह इजाज़त चाहूँगा। शायर क्या कहता है? उनका मंगता उनका मंगता जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता जो मंगता बदल कर बैठा तो दोनों हाथों को बुलंद करके मेरे सामने सिकर पड़े। उनका मंगता हो जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता
जो मंगता लगी हो ये हमारे मुझे रुसवा नहीं होने देते हमारे मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मर्तबा मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हश्र में भी हमारी शफाअत फरमाएंगे और कब्र में भी हमारी शफाअत फरमाएंगे। इसी अंदाज को शायद मैं सिर्फ 2 लाइन कलम किया अल्लामा साहब माशाअल्लाह दुरान नाम इस्लाम के इंतहाई मशहूर मारूफ सनद आलिम दीन हज़रत अल्लामा मौलाना अल्लामा बिलाल मदनी साहब तशरीफ लाया। मैं अपनी उनकी ज़ाती तरफ से इसी खुशामदीद कहूँगा। अब शायद क्या कहता है ईमान के आए लहद में मेरी है ईमान के आए लहद में मेरी है ईमान के आए लहद
मत